الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز نال سب پڑھی الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الله رب العزت دي حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافی روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بدحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم واجب الاحترام محترم اہل علم حضرات نعت خوانان شیریں لسان بانیان محفل نقیب محفل معززین علاقہ مہمانان گرامی احتشام حاضرین و سامین و سامیات اجدا اے پاکیزہ اجتماع سلسلہ سالانہ محفل ایصال ثواب مرحوم مفور جناب محمد اکبر بٹ صاحب دے سالانہ ایصال ثواب دے سلسلے وچ میں اور آپ احباب حاضر ہاں شکر گزاراں جناب محمد عدنان بٹ صاحب قیصر بٹ اور تمام دوست لہرا صاحب بٹ جماعت علی زیشان بٹ نمان بٹ چودری عدنان بٹ صاحب جنہاں نے اس محفل مبارکہ دا اہتمام فرما کے منور اپ باب نو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے ذکر خیر دا موقع میسر فرمایا دعا ہے کہ رب تعالی کربلا دی 10 محرم دی دوپہر دا صدقہ اللہ ساڈی اس سپہر نو قبول فرما کے ساڈے واسطے ذریعہ نجات بنائے اور اللہ کریم مرحوم محمد اکبر بٹ صاحب دے درجات جنت الفردوس وچ اپنی شان تے ذات دے لائق بلند فرمائے اسی جتنے حاضر ہاں اللہ کریم ساڈی حاضری قبول فرما کے ساڈے واسطے ذریعہ نجات بنائے اور تمام آسی برادران بچے ماشاءاللہ نوجوان علماء تشریف فرمانے اللہ کریم انہاں دے علم و فضل چ اضافہ فرمائے تسی بھی قرب و جوار تو تشریف لے کے آئیو اللہ سارے نو ہر قدم تے نیکیاں دے ذخیرے عطا فرمائے نوجوان کہہ رہے سن کہ سانو نبی پاک دے عشق دیاں گلاں سناؤ تو میں انشاءاللہ العزیز اسے ہی عنوان تے چند گزارشات پیش کراں گا قرآن مجید فرقان حمید دی سورۃ البلد دی ابتدائی تین آیات بینات تلاوت کرنے دا شرف حاصل کیتا
इन आयात च रब ताला ने इरशाद फरमाया ला उकसिमु बिहाज़ल बलद, फरमाया मैनू कसम है इस शहर मुकद्दस दी। अल्लाह ने शहर का नाम नहीं लिया, बस इरशाद फरमाया कि मैनू इस शहर मुकद्दस दी कसम है। असी सारे अल्लाह की कसम उठाने, कसम की तारीफ है कि अपनी बात को पुख्ता करने वास्ते किसी मुअज्ज़ज़ और मुहतरम चीज का जिक्र करना, इन कसम किया जाता है। अल्लाह ने कुरान मजीद फरकान हमीद के अंदर काफ़ी सारिया कसमां उठाइया, मगर यह एजाज है नबी करीम अलैहिस्सलाम नो कि अल्लाह ने सब तो ज्यादा कसम अपने महबूब की नस्बत दियाँ उठाइया ने। इस मुकाम से भी अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया ला उकसिमु बिहाज़ल बलद, फरमाया मैनू कसम है इस शहर मुकद्दस दी। अल्लाह ने शहर का नाम नहीं लिया, बाद उलमा ने फरमाया कि अल्लाह ने मक्के की कसम उठाई, बाद ने फरमाया मदीना तैयबा की कसम। हजरत अलामा शेख मुहक्किक अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने कि चूंकि सूरतुल बलद मक्के च नाजिल हुई, अल्लाह ने कसम मक्के की उठाई है। उलमा इख्तिलाफ बनिया कि फिर मक्का अफजल है कि मदीना अफजल है, तो शेख मुहक्किक ने फरमाया कि कसम ते अल्लाह ने मक्के की उठाई है मगर अफजल मदीना है। पूछा कि यदि अल्लाह कसम उठावे अफजल तो वह शहर होना चाहिए, मगर तुसी फरमा रहे हो कि अफजल मदीना है, उसकी वजह की है। आपने फरमाया कि यह जवाब अगली आयत मुबारक बेचे, हुन अल्लाह ने उस आयत मुबारक बेच इस कसम के उठावन की वजह इरशाद फरमाई। दुनियादार मां नूं कसम उठावन की लोड़ पवे ना, तो मां जल्दी जल्दी अपने पुत्र के सिर पर हाथ रख के कहती है मैनूं इहदी कसम है। मां नूं पुछा जावे तो पुत्र की कसम क्यों उठाई, ते मां कहेगी मैं किहदी कसम उठावां, मैनूं इहदे नाल प्यारा ही कोई नहीं। अर्ज कीती या अल्लाह तू क्यों महबूब दी कसम चुकना है। अल्लाह फरमाया लम यलिद वलम यूलद, मेरा पुत्र ते कोई है नहीं जिहदी कसम चुका, मुहम्मद की कसम चुक के दसना चाहना मैनूं इहदे नाल प्यारा ही कोई नहीं, मैनूं इहदे नाल प्यारा कोई नहीं। अल्लाह ने मक्के की कसम क्यों उठाई है, वजह की है। सुनिए कुरान, अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर जदों मक्के की वजह मक्के की अज़मत बयान फरमाई ना, खालिक कायनात ने कुरान मजीद के अंदर बेशुमार आयतें बयानात इस हवाले नाजिल फरमाइया। हुण मैनूं नहीं पता तुसां सुभान अल्लाह किंज दी फरमानी है, मैं तकरीर किंज दी करनी है, पर तुहाडी सुभान अल्लाह दस देना तुसां तकरीर सुननी किवें दी है। मैं बड़ी देर के बाद वीरम आया, बड़ी देर के बाद मैंने अचानक भट्ट साहब ने दसिया दो दिन पहले कि मैं वीरम प्रोग्राम देता जी। मैंने खुशी भी हुई कि चलो अलहमदुल्ला मेरा अपना इलाका है, मेरा घर है, इतने अलहमदुल्ला तुम सारे मेरे साथी हो, तो अल्लाह तबारक व ताला इस बस्ती नू मदीना तैयबा बस्ती का सदका हमेशा आबाद रखे। अपना ते नाल दे दा हाथ चो के सुभान अल्लाह बोलू तो चलिए मदीने। मैनू 21 साल गुजर गए ने खिताबत करदे आ, हिंद सिंध दुनिया में सारी फिर के वेख ली, तो मैनू पता जोर तुसा कोई नहीं लगाया, जोर लगा के बोलो सुभान अल्लाह। माशाल्लाह 3-4 कैमरे लगा के नौजवान बैठे ने, पूरी दुनिया थानू देखती होगी इंटरनेट के जरिए, कि आखन गए लोग असी सब साढ़े शहर आते हैं तो इन्नी सुभान अल्लाह करवाते हैं, तो अपने इलाके वाले उन्होंने को बोलते ही नहीं। मैं दुआ करना या अल्लाह जिहड़ा सारे तो उच्चा बोले इस साल अपनी अम्मी नाल हज करके आवे, हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले रमजान शरीफ च अपने अबू नाल उमरा करके आवे, हुण जिहड़ा इस तो उच्चा बोले अज रात सौवे ते ख्वाब च कमली वाला आप आवे, ते तेरा की जांदा जिहड़ा इस तो उच्चा बोले ना अज जाग दे महफिल च हजूर दा दीदार नसीब फरमा। माशाल्लाह हुण काम इत्थे रख्या जी, खत्म दी माफ़ अली लंगर ते होवेगा मेरा ख्याल है ना जी। माशाल्लाह माशाल्लाह कहंदे नहीं वच्छा पक्का है जी, तो जिदी अम्मी ने दसिया ना कि तू पलिया ही हजूर दे लंगर ते में, ओ बोले सुभान अल्लाह, क्योंकि जिदा खाई है उदा जेड़ा हजूर दी तकसीम चुखांदा उच्चा बोले सुभान अल्लाह। अल्लाह ने इरशाद फरमाया इन अव्वल बैत वुदिया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारक हुदन लिल आलमीन,
परवरदिगार ने परमा मक्के दे अंदर एक घर बनया जेड़ा सारे तो पहले इंसान वास्ते बनाया अल्लाह ने फरमाया वत्तखिदु मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला परवरदिगार ने मकाम इब्राहीम दी तारीफ भी फरमाई फरमाया इल्ला सफा والمروه من شعائر الله परवरदिगार ने फरमा सफा मरवा मेरिया निशानियां ने अर्द की दिया अल्लाह मक्के दी कसम काबे दी वजह ते उठा रहे आए सफा मरवा दी वजह ते उठा रहे आए मुकाम इब्राहिम दी वजह ते उठा रहे आए अल्लाह ने फरमाया काबे नु मक्के दे अंदर हजारों साल गुजर गए अल्लाह ने फरमाया मैं मक्के दी कसम नहीं उठाई फरमाया मुकाम इब्राहिम नु हजारों साल गुजर गए फरमाया मैं मक्के दी कसम नहीं उठाई फरमाया सफा मरवा हजारां साल मक्के गुजर गए ना मक्के दी कसम नहीं उठाई अर्ज की अल्लाह हुन क्यों मक्के दियां कसमां पिया चुकना है फरमाया वअल तहिलुम बिहादर बलद अल्लाह ने फरमाया कमली वाले आओ इस शहर दियां गलियां ने तेरियां तलियां जम लईयां ने कसमां चुकनियां पै गईयां सारिया चीजा भी अपनी जगह मुअज्जत मोहतरम पर मैं इन्हां दी वजह तो मक्के दी कसम नहीं चुकदा मैं तां तेरी वजह तो पिया चुकना वा इतने माहिया तेरी वजह के तू तो इन्हों गलिया च आ गयो तो इन्हों गलिया ने तेरिया पैरों दलिया चुम लिया तो मैंने रब होके कसम चुकनिया पै गई नौजवानों वीर वाले ये तो मेरे नबी के कदमों की मिट्टी है ना ये तो मेरे नबी के कदमों के नाल लगन वाली गलिया ने ना अल्लाह कुरान च फरमादा बल आदि आदि दबहा फल मूरी आदि कदहा फल मुगीर आदि सुबहा फसर नब ही नका फवसत नब ही जमा अल्लाह फरमादा मैनु कसम घोड़े की जदू दौड़ दे फरमा घोड़े सामा जी हवा आंधी ते जाती है अल्लाह फरमादा मैं सामा दे बोके दी कसम है अल्लाह फरमादा घोड़े दा सुम पत्थर ते लग दे चंगयाड़ी उड़दी मैं चंगयाड़ी दी कसम है अल्लाह फरमादा पत्थर दा सुम जमीन ते लगदा विचों धूड़ दे जर्रे उठते अल्लाह फरमादा मैं उन धूड़ दे जर्रियां दी कसम है अर्ज की या अल्लाह अल्लाह अकबर होके एडा वड्डा रब होके ते घोड़े दे पैर दी धूड़ दी कसम पे चुकना है सारा जग तेरिया कसमां ते तू घोड़िया दे पैर दियां धूड़ दियां कसमां चुके अल्लाह फरमाया कोई आम घोड़े नहीं ये ओ घोड़े ने जिन्हां ते बैठ के मुहम्मद दे सहाबा जिहाद करन जांदे ने अर्ज की या अल्लाह है ते फिर भी घोड़ा ही ना है ते फिर भी जानवर ही ना ते तू घोड़े दे पैरां दी कसम चुकना है अल्लाह फरमाया एवें नहीं चुकदा अल्लाह ने रिसा फरमाया बला दिया ती दबहल फल मुरिया ती कदहल फल मुगीरात सुबह पासर नबी नकात पवसत नबी जमाल अल्लाह ने फरमाया घोड़े दे सम दा तालक दौड़ दा तालक घोड़े दे सम नाल सम दा तालक पैरां नाल पैरां दा तालक गोडियां नाल गोडियां दा तालक पेट नाल पेट दा तालक कमर नाल कमर दा तालक काठी नाल काठी ते सहाबी बैठा है ओदा तालक मुहम्मद नाल कसमां चुकनियां पै जांदियां रब फरमाया मैं घोड़े दे पैर दी धूड़ वाल नहीं वेखता मैं घोड़े ते बैठे दी निस्बत वाल पिया वेखना वा ओ जेड़ा घोड़े ते सहाबी बैठा है ना मैं ओदी निस्बत वाल वेख के घोड़े ते पैर दी धूड़ दी कसम चुकना नौजवानों वीर वाले जेड़े रब नू सहाबी दे घोड़े दे पैर दी धूड़ एडी सोहनी लगती और रब नू मुहम्मद दे पैरां दी धूड़ किन्नी को सोहनी लगती होवेगी मैं ते किताबच पढ़िया हजरत हसन बसरी एक मरतबा आप कादसिया दे मुकाम तो गुजरे ते जमीन ते लेट रहे गुलामा ने अर्ज की हुजूर जमीन ते क्यों लेट दे
फरमाया आज तो बड़ी देर पहले इस मैदान च नबी पाक दे सहाबा हजरत खालिद बिन वलीद दे नाल उन्हां दी कयादत इत्थे जंग करन आए सन इस मैदान च ते हजरत खालिद बिन वलीद दे घोड़े दे पैरां नाल जिहड़ी धूड़ लगी सी ना उन्हां जर्रियां च नूर दियां लाटां पईआं निकलदियां मैं उह लाटां पईआं लुटना वां उह जिथे नबी दे सहाबा दी सवारियां ते घोड़ियां दे पैर लग जाण उह धूड़ एडी मौज़ज़ ते मुहतरम ते जिथे मेरे नबी दे कदम लगन ला चला तो हजरत पीरे बाहू के दरबार उते सुभान अल्लाह बोलना हर बंदे दे वस दा रोग नहीं आउंदा ये नसीबां दी बात है। सियाने लोग कहंदे ने कि वड्डे लोगां दे कद वड्डे नहीं आउंदे वड्डे लोगां दे दिल वड्डे आउंदे ने। बात किरदार की होती है वगरना कद में इंसान से साए भी बड़े होते हैं। ते पीरे बाहू फरमाया दिल दरिया समुद्रों डूंगे दिल दरिया वर्गा होवे समुद्रों डूंगा होवे चिश्के मुहम्मद दी लहर उन सोने का नाम आज सुबहान अल्लाह आप निकल जाती है जिदे जिदे सीने चिश्के रसूल दी लहर ने वो बोले सुबहान अल्लाह। अरे बांदे सुल्तान ने इरशाद फरमाया जे तू चावे ओए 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 वहदत रब दी जुम मुर्शिद दिया तलिया ओ जुम मुर्शिद दिया ए तलिया ओ इना तलिया दी एक ला ओ गुल नाजक गुल फलिया ओ पर मार जा समय ओ यही मेरा गावा मिल पाओ जिन्ना संग की दादो बली मैं जा सकदा जो तुसी जाओ तुसी जाओ मेरे नबी गुजर गए उत्थे की होया ए ते अलहदा गुफ्तगू है ना मेरे नबी गुजर गए जदों सरकार गए ना अरशां ते ओ जड़ी चमड़े दी जुत्ती मुबारक ते चमड़े दी नालैने मुबारक मेरे नबी दे जोड़े पाक सन ओ सन मेरे नबी दे कदमां विच उत्ते अरशां ते पहुंच गए ते जिब्रील जड़ा नूरियां दा मन इमाम है ओ नीचे सिदरा ते खड़ा क्यों आओ नौजवानों मैं तुहानूं जरा मक्के दी वादी च लै आवां शबे मेरा सवारी टुरी ते जिब्रील नबी दे नाल ओ चमड़े दी जुत्ती मेरे नबी दे कदमां विच मस्जिद अक्सा दे अंदर आए जिब्रील नबी दे नाल जुत्ती कदमां दे विच पहले दूसरे सतवें आसमान ते वेखो जिब्रील नबी दे नाल जुत्ती कदमां दे अंदर सिदरा ते जाओ जिब्रील नाल जुत्ती कदमां दे अंदर जदों अरशा ते जाओ जिब्रील नाल कोई नहीं जोड़े उठे भी कदमाओं दे अंदर ने अर्ज की दिया ना वजह की है फरमाया मक्के तू लैके सिदरा तक जिब्रील नबी दे नाल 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 रे आओ ते जोड़े कदमाओं दे अंदर रे जेड़ा नबी दे कदमी लग जाए ओ जेड़ा नाल सामाओ के टुरे फरक रह जांदे जेड़ा सामाओ के टुरे ओ थल्ले रह जांदे जेड़ा यार दे कदमी लग जाए पार लग जांदा जेड़ा लग यार दे कदमी जावे नारे रिसाल नारे तहकी नारे हैदरी जड़ा लागी मेरे यार दे कदमी जावे जे तू चावे वहदत रब दी चुम मुर्शिद दियां तलियां हो और मैं तेने जे पढ़या करना कमली वाले तेरा तू कुर्बान मैं सोना जिदरों गया रंग चढ़ाउंदा गया एक कमली वाले तेरा वा
कुर्बान मैं सोना जिधरों गया रंग चढ़ा गया ओदी अजमत नू बंदिया मन नहीं सी ओते पत्थरां कलमा पढ़ा गया रोन की आवाज आती है पर रोन वाला नजर ही नहीं आ रहा। सरकार ने फरमाया मैं दसा कौन रोंद जी माहिया फरमाया साहबा रोन वाले इंसान नहीं मदीने की गली दे दो पत्थर पे रोंद ने हजूर क्यों रोंद ने फरमाया एक पत्थर दूसरे नु पे कहंदा बेलिया हट जा जांदी वारी यार दे कदम तू चुमे सन ओंदी वारी मैनू चुम लैण दे ताईं ते मौला अली फरमांदे ने मैं एक दिन मक्के दे पहाड़ां च गया नबी पाक दे नाल आ फरमांदे ने कि मैं आवाज सुनी ते आ फरमांदे ने फमस्तकबला हु शजरुन वला हजरुन इल्ला वहुव यकूलु अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह फरमांदे ने रात जेड़ा पत्थर ते दरख्त आया ना जेड़ा पहाड़ आया ओदे चो आवाज आई अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सुभान अल्लाह। ओ एडा सोहना माहिया जदों टुरदा ना असी टुरिए ते जमीन तंग पै जांदी है जो कमली वाला टुरदा तो इंज लगता जिम्मे जमीन मुहम्मद के कदम चुम के चुक के आप अगे रख दी है जड़िया रावा चो माही गुजर जाए अल्लाह फरमाता मैं कसम उन्होंने गलियां दिया महबूबा शेखे जो भी मैं आखिर सुनावा मैं शुरू कर लिया जी हजरत शेखे मुहक्किक फरमाते ने जब तक हजूर मक्के वसदे ने मक्का अफजल से जदों दे हुजूर मदीने आ गए ने हुण मदीना अफदल क्योंकि कसम ते उस शहर दी है जिथे यार वसे जिथे माही वसे एवें नहीं मदीना हमेशा तो आशकां दी जान रहा उंजे मेरे बाबा जी हुजूर ताजदारे चूरा शरीफ फरमांदे ने असीं एक बारी हज करन गए ते पाकिस्तान दी इक माई साडे नाल गई बड़ी सादी जी माई ते जदों काबे दा तवाफ करे ते हजरे असवद दे सामने आवे ना ते माई इस्तेलाम करके ते आखे वे काबे वालिया बख्श दे चंगा रह जाएगा फिर जदों चक्कर लगा के आवे फिर हजरे असवद दा इस्तेलाम करे ते आखे काबे वालिया रब्बा बख्श दे चंगा रह जाएगा फिर आवे ते आखे रब्बा बख्श दे चंगा ही रह जाएगा हजरे असवद चुमे आबे जमजम काबा तो सफा मरवा दी साई करे ते माई आई आखे रब्बा बख्श दे चंगा रह जाएगा वे रब्बा बख्श दे चंगा रह जाएगा आ फरमा दे जो सारे अरकान अदा कर लेना ते असा कट्ठे होके पुछिया अम्मा उदे घर को लोग उन्हें धमकियां लगाई जानी है एडी दूर उन्हें तेनों घर बुलाया ते ना बख्शे की करेंगी ते माई रो पई ते काबे वाल वेख के कहन लगी मैं रब नूं पे कहनी आ रब्बा इत्थे बख्श दे चंगा रह जाएगा नहीं ते मैं मदीने टुर जाना है उठे ते वादा कीता इन्हां जोड़िया सोणिया तेरे बुवे आ गए फिर असा उन्हां वल ते नहीं ना वेखना असा फिर तेरे वाली वेखना है ये मदीना हमेशा तू आशकां दी जान रहा हमेशा तू आशकां दी जान रहा जे मैं इस पैंड टुर पिया ते मैनू बड़ा वक्त दरकार है मैं अर्द कीता ला उकसिमो बिहाज़ल बलद फरमा कसम इस शहर दी वा अंतहिल्लुम बिहाज़ल बलद क्योंकि तुसी वसदे हो अगे रब ने दो कसमां होर चुकियां अल्लाह फरमाए बाबा लिदिम व मा वलद अल्लाह फरमाए मैनु कसम है बाप दी ते कसम है मौलूद दी आज चुके खत्म एक बाप दा नौजवानों बाप एक ऐसा मजलूम किरदार है दुनिया दे अंदर कि मां दी अदमत दी वारी आई ते लोगों ने तकरीरां भी बड़िया मां दी शान च कीतियां मां दी अदमत आई ते मां दी शान च बड़िया नज़मा भी लिखिया गई शायरी भी लिखी गई किताबा भी बड़िया मां दी अदमत च लिखिया गई पर जदों आई ना अबू दी वारी ते अबू वाल ना ते किसे किताब लिखी ना किसे कोई शायरी की ना किसे तकरीरां कीतियां बाप दी शान च मजलूम शख्सियत ते किरदार एक बाप मगर किसे ने नहीं लिखिया पर रब दे कुरान ने ते नबी दे फरमान ने बाप दी शान बयान कर दिती मैं ते तुसी अल्लाह की कसम उठाने हां ते जिदी कसम ही रब चुके अल्लाह ने कुरान च फरमाया बाबा अली दियो मैं वलद
परवरदिगार ने फरमाया मैनू कसम है बाप दी नौजवानों जरा सीने दे हाथ रख के सुने आज अल्लाह फरमांदा मैनू कसम है बाप दी अर्ज की अल्लाह तेरा ते बाप ही कोई नहीं अल्लाह ने फरमाया लमिया लि दो आलम यूलद अल्लाह ने फरमाया मेरा ते बाप कोई नहीं फरमा तेरे बाप दी कसम चुके दसना चाहना मेरा ते बाप कोई नहीं पर अपने बाप दा हया करी मैं रब हो के तेरे बाप दा हया पिया करना अज नौजवानों गड्डियां खरीद के कोठियां बनावा के ऊपर लिख देने सब मेरी मां की दुआ है उस वेले बाप दा कदे चेता ही नहीं आया उस वेले बाप दी कदे याद नहीं आई जे मां दुआवां करती रही है ते बाप ने भी दुआवां कीतियां ने हो दरा मैं से चिट्टी दाढ़ी वाले बापे दी गल अर्ज करा अल्लाह नु इस बाप ना लेना प्यार पूरा कुरान पढ़ के वेख लो अल्लाह ने कुरान च मां दियां शाना बड़ियां बयान कीतियां पर रब ने कुरान दे अंदर किधरे मां दी कसम नहीं चुकी पर जदों बापे दी वारी आई अल्लाह ने फरमाया वा वालिद फरमाया मैनू कसम है बाप दी मैनू कसम है बाप दी सारा जग रब दियां कसमां चुकदा है रब बापे दियां कसमां चुकदा है अल्लाह दस्या इस बापे दा हया करी मैं रब होके बापे दा हया पिया करना नौजवानों बाप कैसी शख्सियत अल्लाह ने जदों कुरान च इन्हां दियां शानां बयान कीतियां अल्लाह फरमा वकदा रब काबुदू इला पर ओ जड़ी जन्नत तेरी ते मेरी मां दे कदमा थले बिना नबी करीम ने फरमा उस जन्नत दे अठ दरवाजे ने कितने मैं हुण तुहाडी तवज्जो चाहीदी है वीरम वालिओ मैं पता है कि इन्हां गल्लां उत्ते जरा सुभान अल्लाह भी नहीं निकलती क्योंकि बंदे नूं कीतियां दा पता हुंदा ना पर मैं तुहाडे दिल दे दरवाजे उत्ते दस्तक दे के चलिया शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात अठ दरवाजे ने जन्नत दे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अल अदबुल मुफरद के अंदर जड़ी अहदीस नकल फरमाई मन दा मफहूम अर्ज करन लगा मेरे नबी फरमा किसे जन्नत दा मेन गेट वेखना मेन गेट अर्ज की जी माहिया मेरे नबी फरमा सवेरे उठ के अबू दा चेहरा वेख्या कर समझी जन्नत दा मेन गेट वेख्या हुण नहीं बोले तुसी सुभान अल्लाह मैनू कसम रब दिया सुभान अल्लाह कहन वाली गल्लां जे मेरी मिल्लत दे नौजवानों नाल नाल अपने अपने गिरे बांच छाती पाई जाया जे ते नाल मेरी गल सुनी जाया जे उसी मैं पुत्रां वास्ते नहीं मैं बेटियां वास्ते भी ये पैगाम दे रहा कि अबू दी शान की है मैं घर दी खवातीन वास्ते भी ये पैगाम दे के चलिया बाप दी ते मां दी खिदमत करना को सिर्फ पुत्रां ते फर्ज नहीं धीआं दा भी ओना ही फर्ज है मेरे नबी ने फरमा जन्नत दा मेन गेट ते मेन दरवाजा तेरा बाप है जन्नत दी दीवारां फलां के नहीं जाना दरवाजे चो गुजर के जाना है ते जे मां दे कदमां वाली जन्नत च जाना ही ते नबी ने फरमाया अबू वाले बूवे दा ख्याल रखी इस दरवाजे चो गुजर के जाना है अज बाद लोग पुछते ने बाबे फरीद ने पाक पतन च बहिश्ती दरवाजा किवें बना लिया जन्नत ते सत आसमान तो ऊपर है ते जन्नत दा दरवाजा पाक पतन किवें आ गया मेरे नबी दस्या तेनों एक पाक पतन दा बहिश्ती बुआ नहीं बर्दाश्त होंदा मुहम्मद ते घर घर बहिश्ती बुआ बना चलिया फरमा तेरा अबू बहिश्ती दरवाजा ही बाप बहिश्ती दरवाजा इस दरवाजे चो गुजर के जन्नत च जाना जी बाप
कौन है दिवाली ने जो सबाबे की शान बयान की ना। और मैं एक सवाल भी अक्सर अर्ज करना अपने नौजवानों को, यार कद गौर किया जे जी मां जी माई के कदमा थले मेरी तो जन्नत साड़ी मां सारी जिंदगी कपड़े ते साडे अबू दे धोवे, जुत्ती साडे अबू दी पॉलिश करे, जेड़ी मां दे कदम थले साड़ी जन्नत ते ओ मां ते सारी जिंदगी रोटियां साडे अबू दियां पकावे ते साडे अबू दे काम करके ओ मां अपने आप ते फखर करे। ते मैनूं सच्ची दस जिहदे कदम थले साड़ी जन्नत जिहदियां ओ खिदमतां करदी ओ बाबे दी किन्नी कोई शान होवेगी। एवें नहीं मेरे नबी जदों मेराज करके आए तो सरकार ने फरमाया मैं ज्यादा औरतां दोज़ख च वेख के आया। अर्थ की या रसूलल्लाह औरतां किहड़े गुनाह की वजह तो दोज़ख च गईयां? मेरे नबी फरमाया अपने शौहर की नशुकरी की वजह तो, अपने शौहर की नशुकरी की वजह तो। पता चलिया औरत अपने शौहर की नशुकरी करे दोज़ख च जाती है, मालूम हो गया जे शौहर राजी होवे तो बीबी सिद्धी जन्नत च जाती है। ये भी पता लग गया जे तेरे मेरी मां दे कदम थले साड़ी जन्नत है ना, ते साड़ी अम्मी दी जन्नत साडे अबू कोल है। ते जे अपनी जन्नत दा अदब करना है अपनी जन्नत दी जन्नत दा भी अदब करया कर, अपनी जन्नत दी जन्नत दा भी अदब कर। कौन है दिवाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जदों बाप दी शान बयान की ना, मेरे नबी फरमाया जेड़ा मेरे गुलाम सवेरे उठ के बाप दा चेहरा वेखे, ये नहीं फरमा जरा सवेरे उठ के अबू दे कदम दबावे, नहीं नहीं अबू दा हाल पूछे, अबू जी की हाल नहीं, अबू दी जेब में थोड़ा जा खर्चा डाल दे सारे दिन दा, अबू जी तुहाडा खर्चा आज दे, नहीं नहीं वो भी नहीं। हजूर ने फरमा बस जरा सवेरे उठ के अपने बाप दा चेहरा वेखे ते अबू नू वेख के मथे तीउड़ी ते वट ना पावे, अबू नू वेख के गुस्सा ना आ जाए। मेरे नबी ने फरमाया अज अज नौजवान होने ना जेडे सारी रात चौकां च खड़ो के होटलिंग कर दे, सारी रात चौकां च बह के गप्पा मार दे, यारां नाल हस दे खेड दे, अद्धी रात वेले घर आवे ते अबू पुछे ना पुत्र कित्थों आया है, ते पुत्र इंज घूरी पा के अबू वल वेखदा कि बाप बेचारा अगली रात पुछदा ही नहीं कित्थों आया है। इस घर को आग लग गई घर के चिराग से, उस पुत्र दी ते गल ही नहीं ना, उस पुत्र दी मेरे नबी ने गल फरमाई। हजूर फरमा जेड़ा मेरा नौजवान गुलाम सवेरे उठ के बाप दा चेहरा वेखे ते अबू नू वेख के बस मुस्कुरा देवे, सिर्फ मुस्कुरा देवे, खुश हो जाए अबू नू वेख के, मेरे नबी ने फरमाया रब उहदे नामा अमाल च एक कबूल हज ते दो उमरियां दा सवाब लिख देता है। ऐसा लखा हाजी हज करके आए ते लखा करके आउणगे, रब सारे दे नसीबां च करे। सियालकोट लाहौर इस्लामाबाद एयरपोर्ट ते खलो के ना जेडे हाजी साहब आवन उन्होंने पूछा जी हाजी साहब गर्मियों च पहाड़ा दौड़ा लगा के आयो, लख रुपया लगा के हज करके आयो, कुर्बानियां कीतियां, महीना डेढ़ अपने बच्चों की घर की जुताई बर्दाश्त की, वतनों बेवतन हो गए, इन्नी मेहनत ना हज करके आयो, सर्टिफिकेट विखाओ, कुछ सनत दो, कुछ गरंटी कार्ड दो, जो सऊदी अरब वाले देता कि जाओ हाजी साहब बड़ी मेहनत की बड़े पैसे खर्च किए तो हज कबूल है। बाबा जी कहेंगे कोई गरंटी नहीं, कोई कार्ड नहीं, कोई सर्टिफिकेट नहीं दिता, रब नू पता है हज कबूल है कि नहीं, वो काबे गया तेरा हज कबूल होवे ना होवे पता ही नहीं। मेरे नबी फरमाया आ जा मुहम्मद तू गरंटी लै लै, फरमा काबे गया हौरे हज ना कबूल होवे पर अबू नू वेख के हस पिया कर रब कबूल हज दा सवाब देवेगा। ओ बोले जेड़ा अबू नू अबू जी कहंदा है, हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह। आज मेरी तकरीर सुन के एक भी मां बाप दा बेअदब जे अदब वाला हो गया तो समझो अकबर बट साहब दी बख्शिश ही नहीं होनी, साडी सारे दी बख्शिश दा समान हो जाएगा, उन्हां दी भी ते साडी भी बख्शिश दा समान हो जाना। नौजवानों पूछो जी का बाप कोई नहीं, जिन्हों के सिर के बाप दे साए उठ गए ने, उन्हों पूछ बाप की होंगे मियां साहब फरमा देने माऊ मरे ते मापे मुकी दे आए वीर मरन बेड़ा वेला बाप मरे आए मुहम्मद बख्शाओ मुख जाऊदा जे मेला, बाप मरे
आप मरे आए ते मुहम्मद बख्शा मुक जादा जे मेला एक दिन अबू जाऊ ने मेरे नबी दे मथे ते पत्थर मारे आओ नबी करीम दा खून पिया निकलदा है सरकार रोंदे रोंदे काबे दे अंदर आ गए सारा दिन मेरे आका काबे वल वेख के रोंदे रहे नाले रो के कहंदे ने काबे वाले आओ दस मैं किन्नू जाके अपने दुख सुनावाओ इन्ना मा अशकू बसी व हुज़नी लल्ला काबे वाले आ मैं तेनू दुखड़े सुनावन आया सारा दिन मेरे नबी काबे कोल बैठ के रोंदे रहे शाम का वेला चाचा मीर हमदा शिकार करके घरे आए नौकरानी खाना रख दी रोन लगे पाई अमीरे हमजा पूछया रोनी क्यों है नौकरानी दी चीखा निकल गईया कह लगी काबे कोल गुदरी सा मुहम्मद कलिया बैठ के पिया रोंदा सी चाचे ने पूछया क्यों रोंदा है कह लगी सुने अबू जाल ने मारे नाले नौकरानी दी चीखा निकल गईया कह लगी कदी अजे ओदा भी बाप जिंदा आंदा लोकी यतीम समझ के ना मार दे ओ कलिया बह के रोंदा रे अज ओदी भी मां जिंदा आंदी इंज कलिया नुकरां च बह के ना रोंदा चाचे दा खून खोलिया जाके अबू जाल दे सिर च कमान मारी ओदा सिर फाउण के काबे दे अंदर आ गए कमली वाले नु फड़ के सीने दे नाल लाया कह लगे सोने चुप कर जाओ मैं तेरा बदला ले आया रवि लिख दे मेरे नबी चाचे दे बाद छुड़ा दिते फरमा छड़ दे मेरा कोई चाचा नहीं आज मेरा कोई बाबा नहीं सुबह दा प्यारो ना चुप भी किसे नहीं कराया आज कदे मेरी भी मां दिंदा आंदी इंज नुकरा च बह के ना रोंदा आज कदे मेरा भी बाप जिंदा आंदा लोकी मैनू यतीम समझ के ना मार दे पर मैं की करा आज मेरी मां भी कोई नहीं आज मेरा बाप भी कोई नहीं बाप मरे ते मुहम्मद बख्शा ए मुक जांदा जे मेला इहदा बाप टुर गया रब दी कसम है बाप जावन इंज लगदा जिवे आसमान तो इलावा सिर ते साया ही कोई नहीं साया ही कोई नहीं मेरी जिंदगी गुजर गई सड़कां ते सरकारे दो आलम दे जिक्र वास्ते मैं हर शहर च रोजाना पाकिस्तान से जाना होता तो पता है कि मेरा रोजाना का मामूल है मैं सुबह 7 बजे 8 बजे 10 बजे कदे रात 4 बजे कदे 3 बजे घर आना मेरी मिल्लत दे नौजवान सर्दियां दी धुंदा दी रात रब्बे काबा दी कसम है मिंबर रसूल ते बैठा मैं माइया वडेरिया अद्धी अद्धी रात वेले दरवाजे च बैठिया वेखियां ने सर्दियां दी धुंदा दी रात मैं चिट्टी दाड़ी वाला बाबा सड़क ते कल्ला खलोता वेखिया ते मैं अपने ड्राइवर नूं आख्या गड्डी रोक मैं पूछा बाबा जी रात नूं सड़क ते इस वेले खैर ना खलोते हो ते बाबे जिहड़ा जवाब दिता कलेजा कंब जांदा सुन के कहण लगा हाफा जी ओ मुंडे ने अज ओवर टाइम लगाना सी ना ते अजे आया नहीं ना ते मैं सड़क ते खलो के राह पिया वेखना कदों आवे ते गलियां च कित्थे कल्ला आवेगा मैं नाल लै जावां जेड़े अबू नू घोरी पा के वेखना ना जेड़ा अबू बोले तो तू कहना अबू जी चुप करो तुहानू नहीं पता तो कदे रात नू लेट आवे ते इस बाप नू सर्दियां दी ठंडी रात च गर्म बिस्तर च तेरे बाज नींद ते नहीं आऊंगी वो जेड़ा बाबा सारी जिंदगी सऊदी अरब गुजार आउंदा तेरे वास्ते 30वीं मंजिल ते जाके जेड़ा दिहाड़ी गर्मी च जाके सऊदी अरब लगा के आउंदा ना ओ बाबा इस वास्ते जिंदगी परदेसा च गुजार आंदा कि मेरे पुत्र नु किधरे गर्म हवा ना लगे ए ठंडी एसी वाले कमरे च सोवे मेरा पुत्र पढ़ जावे ओ जदों बेचारा बीमार हो जांदा ना पार परदेसा विच ते फिर ओ टिकट करा के पाकिस्तान आखरी वेले आ जांदा मैनूं सच्ची दस जदों इस बाबे नु घूरी पा के तू वेखना गुस्से दे नाल उसदा हार्ट अटैक नहीं होना तो उस बाबे नु होर की होवे उहदा कलेजा ना फट जावे जब पुत्र हो करके बाबे नु बुलाव जब बाप नु पुत्र बेवकूफ आदमी समझना शुरू हो जावन जब बच्चे समझे ना मैं समझदार हाँ मेरे अबू नु कादा पता है झल्या तेरी उंगली पकड़ के तेनु बाबे ने टुरना सिखाया से
मेरी मिल्लत दे नौजवानों, जे मां दियां बड़ियां शाना ने ते बाप नू मेरे नबी ने को पिछे ते नहीं रखिया। सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामों सवेरे उठ के अपने अबू दे हाथ चुमिया करो ते मां दे कदम चुमिया करो, ये टुर जावन ते फिर नहीं जे मिलते। रब्बे काबा दी कसम नहीं मिलते। मैं अगले दिन एक बाबा जी मेरे को बैठे थे, मैं पूछा बाबा जी किवें दी गुजरी, कहन लगे आसी साहब अपनी ते गुरबत ही गुजर गई। पर शुक्र है रब दा पुत्र जवान है, ते कोई अमरीका टुर गया कोई यूरोप टुर गया, ते रब ने बड़े करम कर दी, ते कोठियां ते कारा मिल गई, रब दा बड़ा ही फजल हो गया। मैं क्या बाबा जी को जिंदगी दी हसरत हो गई, ते बाबा जी कहन लगे नहीं आसी साहब कोई हसरत नहीं, ते आखे च मोटे मोटे अथरू। ते मैं क्या बाबा जी रोए क्यों हो, कहन लगे आसी साहब होर ते कोई हसरत नहीं, पर कदे कदे दिल करदा कदे मां होवे ना, कदे मां होवे कि टुर जावन ना, सारी जिंदगी हसरत ही रह जाती ने कदे होव ना। अज जिंदगी च दुख आ जाए तो फिर भी इन्हों की याद आती है, खुशी आ जाए तो याद फिर भी इन्हों की आती है। इतने ईद वाले दिन कब्रस्तान च लोगों बापा ते प्यों ते मावां दी कबरां ते रोंदा वेख लो। नौजवानों हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी एक दिन तख्त हवा च उड़ता जा रहा, अचानक आपकी जमीन वाल छाती पई ते समंदर तो गुजर रहे सन। आपने वेख्या समंदर चो अजीब जिहियां लहरां उठदियां, हवा नूं हुक्म दिता कि मेरा तख्त समंदर के किनारे उतार। आपका तख्त जदों समंदर के किनारे उतरिया तो आपने एक अपने जिन नूं फरमाया कि छलांग लगा के समंदर च देख के आ, गोता लगा वेख ये लहरां कित्थों पईआं उठदियां ने। जिन्होंने जाके गोता लगा के अर्ज की, हजूर जिथों लहर उठ रही उ जान की मेरी हिम्मत ही नहीं, बहुत गहराई के अंदर लहर उठ रही। आपने अपने लश्कर के अंदर छाती मारी, आपके वजीर इंसान सन हजरत आसफ बिन बरखिया, उन्होंने वाल वेख के फरमा लगे हूँ तू जा गोता लगा के वेख के आके लहर कितों पठदिया ने। जो सवाली ने यह नहीं आख्या कि नबी अल्लाह जिथे जिन्हों का सरदार नहीं जा सकिया मैं इंसान किवें जावा, पर हुक्म सी ना मुर्शिद दा, उन्हें पता सी गुलाम फरीदा डुबन नहीं देंदे होंदे कामिल पीर जिना दे, और डुबन नहीं देंदे। खोता लगाया ते आसफ बिन बरखिया ने वेख के अर्ज की, हजूर मैं वेख के आया कि समंदर की तह के अंदर एक मोती का महल है, एक मोती के नाल महल बने, ये लहर उस मोती के महल च उठ गई। अलामा अब्दुल रहमान सफूरी रहमतुल्लाह फरमा दे कि आपने फरमाया जिन्नात नूं नाल लै जा ते ओ मोती दा महल बाहर निकाल के लैके आ। आसी बिन बरखिया गए ते जिन्नात नूं नाल लैके गए ते मोती दा महल बाहर निकालिया। अर्ज की या अल्लाह इस मोती दे महल नूं खोल, मैं तेरी कुदरत दा नजारा करा। दिल दे कंधां नाल सुनिया जे मोती दे महल दे दो टुकड़े हो गए। अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान अलैहि सलाम जब महल के अंदर गए ना तो आप वेख के हैरान रह गए कि अंदर एक सोहना जे मुखड़े वाला नौजवान अल्लाह की इबादत पे करे। आप उसके करीब जाके फरमान लगे तू कौन है, कहन लगा मैं हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम के दौर का नौजवान हाँ। आपने हिसाब किया तो तकरीबन 2000 साल उसकी उम्र बनती सी। आपने फरमाया तू इत्थे की पिया करना है, ते समंदर दियां तहवां विच जिथे जिन्नात दा सरदार भी नहीं जा सकता उत्थे बैठ के इबादत कर रहे हैं, ये मुकाम कित्थों लेनी, ये मर्तबे कित्थों लेनी। नौजवान कहन लगा नबी अल्लाह मेरा कमाल नहीं, मैं जवान होया मैं वेख्या मेरी मां वडेरी बीमार है, मैं अपनी मां की खिदमत करता रहा, जेड़ वेले मां का आखिरी वेला आया अम्मा कह लगी वे पुत्र आया जा जरा जाती वार मां दे सीने लग जाओ। मैं रब ने दो गल्ला करनिया ने अर्ज की मैं अम्मी दे सीने ते लेट गया। मां कह लगी आला मैं पुत्र दे राजी चली हाँ, अज मैं दुआ कर चली हाँ मेरे बाद मेरा पुत्र किधरे दो दख च ना हो जावे, इनू नेकिया की तौफीक देनी हाँ। आला मेरा पुत्र कदे गुनाह ना करे इनू जन्नत अदा करनी हाँ, मेरे बाद मेरा पुत्र कदे गुनाह ना करे। अर्ज की लजपाला अजय मां दे सीने ते लेटे हाँ, मेरी मां ने दुआ की मां दी रूह परवाज कर गई। ओ लोग मरना सारे ने
में दुआ करया करो किसे दी मां ना मरे रब किसे दी मां ना मारे अर्ज की थी सोनिया मेरी अम्मी टुर गई मैं रोंदा ही रह गया मेरा बाप वडेरा हो गया मैं अबू दियां खिदमत करदा रहा एक दिन बाप दा भी आखरी वेला आया अबू ने आख्या पुत्र आया जाओ मेरे भी सीने लग जाओ मैं जांदी वारी तेनू दुआ देनी है मैं अबू दे सीने ते लेट आओ अर्ज की दी आला एदी मां भी राधी गई है मैं भी राधी चले आओ एदी मां ने इबादत दी दुआ दीती है पर मैं दुआ करना वां मेरा पुत्र उठे इबादत करे जिथे शैतान ना पहुंच सके मेरे पुत्र नु शैतान तो बचाणाई सोड़िया मेरे अबू ने दुआ कर दी मेरा बाप भी टुर गया एक दिन समंदर दे किनारे पे जांदा सां ए मोती दा महल वेख अंदर चला गया ओ दिन गया अज दा दिन आयो मैनू नहीं पता मैं समंदर दियां तावां च वसना के आसमान दी बुलंदी ते वसना फरमाया समंदर दियां तावां च वसना है तेनू भुख प्यास नहीं लगदी अर्ज कीती लजपाला जद भुख लगदी है एक वेल उगदी है ओदे नाल फल लगदा है ओ खाना कहे ना दी हर चीज दा लुत्फ आ जांदा है प्यास लगदी एक नहर चल जांदी है ओ पानी पीना दुध दा शहद दा लुत्फ आ जांदा है फरमाया नौजवाना हजारां साल समंदर दियां चावां च गुजरे ने जिथे जिन भी नहीं जा सकदे उथे वसने दस तेनू कदे गोता नहीं लगिया तेरे सिर ते कदे पानी नहीं चढ़िया ओ नौजवान रो के हाथ जोड़ ले अर्द करदा नबी अल्लाह आप ही ते कहंदे ओ मापिया दियां दुआवां ने ते जिथे मापिया दियां दुआवां आ जाण उथे ते चढ़े पानी भी लथ जांदे चढ़े पानी लथ जांदे जिथे दुआवां मापिया दी आ जा ये तो चाहना है ना कि तेन अदमत ते बुलंदी ते मुकाम मिले दुनिया होवे या दीन होवे ते अपने अम्मी ते अबू को दुआ लेके घरों निकलिया कर जड़ी तेरी मुश्किल आसान नहीं ना होंदी अम्मी ते अबू को दुआ कराया कर इतने पढ़े लिखे नौजवान बैठे हो को एक बिंदा भी उठ के मैं कह सकता कि आसी साहब मैं गारंटी देना मेरा रब मेरे ते राजी है कोई गारंटी है कोई पैमाना कोई तरकड़ी जिद ना तोल के दसीए नहीं ना पर मेरे नबी एक तराजू दिता है ना भी बोलो मैं तकरीर इस तो कर रहा वा कि मैं पता है कि तुम खामोश रह के मेरा पैगाम सुनो मैं बिचारना कौन है दिवाली ने फरमाया जे सवेरे उठ के तेरा जी करे ना मैं वेखा अज मेरा रब राजी है कि नाराज है सवेरे उठ के अपने अबू का चेहरा वेखिया कर अबू राजी है समझी खुदा राजी है अबू नाराज है समझी खुदा नाराज है बाप की नाराजगी खुदा की नाराजगी बाप की रजा च रब की रजा है नबी करीम जब हिजरत फरमा के मदीना तैयबा आए तो एक नौजवान मुल्क शाम बैठा तो उन्होंने किसी ने आख्या कि मदीने एक नबी आया है सुने जिदे ते राजी हो जाए रब राजी हो जाता है और नौजवान ख्याल आया कितने रब राजी करा इबादतों के नाल हो रहे हो राजी ना होवे उते बेनियाज अल्लाह हुस्सामा दे ते चलो तो महबूब ना राजी करिए नौजवान टुरिया टुरिया मदीना तैयबा वाले आ रहे आओ नौजवान रोंदिया रोंदिया मदीने वाल आ रहा पैर च छाले पै गए नौजवानों वालों में धूड़ पै गई नाले रोंदा नाले अर्ज करदा रब्बा इन्नी जिंदगी दे दे एक बारी तेरा यार वेख के राजी कर लवां जदों मदीने दियां दीवारां नजरी आईयां आके दीवारां चुमदे मदीने दी मिट्टी चुम के सीने नाल लांदा है ते नाले कहंदा तैनू चुम चुम अखां नाल लावां निमटी है मदीने दिए ए लख बार सदके डे मैं जावां निमटी है मदीने
ਜਾਂਦੀ ਐ ਟੁਲਿਆ ਟੁਲਿਆ ਮਦੀਨੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਅਸਦ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਚ ਆਇਆ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਮੈਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਦਿਓ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨ ਆਇਆ मेरे आका फरमाया थकिया लगना है मुसाफिर लगना है थोड़ी देर आराम कर फिर मिलने आओ उन्हें अर्ज की सोने जिंदगी दे सावा दा भरोसा कोई नहीं किधरे मरना जावा जल्दी कर राजी हो जाओ मैं बड़ी दूर तेन राजी करने आया मैं सुन के आया तू राजी हो जे रब राजी आई मेरे नबी ने कलमा पढ़ाया कलमा पढ़ा के अपनी नबूवत दी निगाह नाल तुल के शाम दे घर वेखे आओ हजूर ने फरमाया नौजवाना जदू घरों टुरिया सै दस तेरे घर वालों का की हाल सी अज बड़े दिनों के बाद घर की याद आई ओदियां धड़ां निकल गईया कहन लगा कमली वाले आओ मैं अपने मापिया की कली औलाद जदों मैं घरों टुरिया मेरी वडेरी मां ने सीने ला लिया ते अम्मा कहन लगी वे पुत्रा मां नूं छड़ के ना जावी नवां पुत्रा दिया जुदाइया नहीं सहियां जांदियां ते पुत्रा मां मर जाएगी अर्ज की सोनिया मेरे वडेरे बाप ने सीने लाया ते अबू कहन लगा पुत्रा पुत्र जवान मापिया दिया सदरा जवान हो जांदियां मेरी कली औलाद जे तू टुर गयो मैं मर गया मैनू कौन संभालेगा अर्ज की सोनिया अम्मी भी रोंदी रह गई मेरा अबू भी रोंदा रह गया मैं घरों निकलिया ओ वडेरे मेरी कंड बह के रोंदे रे सोनिया राजी हो जाओ मैं मापे रोंदे छड़े आया मेरे आका दियां कंध थरोया फरमाया किधर आया अर्ज कर दे सोनिया तेनू राजी करके रब राजी करन आया फरमाया जा वापस चला जाओ किते मापे रोंदे होन ओदे ते मुहम्मद राजी नहीं होंदे फरमाया घर चला जा जेड़े वडेरियां नू रोंदियां छड़े आया जाके उन्हां नू राजी कर ले मदीने ना भी आवे मैं राजी राजी।